अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज मैं आपको बच्चों में जो खांसी होती है, नज़ला और ज़ुकाम होती है और हर घर में ये मसला बहुत आम है। हर दूसरे और तीसरे दिन में बच्चे खांसी और नज़ले का शिकार होते हैं। तो इसके लिए आप सेल्फ मेडिकेशन भी कर सकते हैं मेडिकल स्टोर से। तो आज मैं आपको 15 ऐसा सिरप बताता हूँ जो आप सेल्फ प्रिस्क्राइब करके मेडिकल स्टोर से लेकर बच्चों को दे, ताकि बच्चे की जो नज़ला होती है, ज़ुकाम होती है, आंख नाक से पानी बह रही है, चीखनी आती है और बुखार होती है, इसको ख़त्म किया जाए। इसमें जो सबसे पहला सिरप आती है वो है टेम्परामिन। टेम्परामिन की कंपोजिशन को देखा जाए तो इसमें फेरासिटामोल है जो बुखार को ख़त्म कर देते हैं। साथ ही इसमें दूसरा क्लोरोफेरामीन है जो एलर्जी है, जो एलर्जी की वजह से नाक बह रही है, नज़ला होती है, ज़ुकाम होती है, आंख से पानी बह रही है, तो इसको ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाए। साथ ही दूसरा जो सिरप आती है ये बिल्कुल टेम्परामिन से सिमिलर फार्मूले में है, लेकिन इसका कंपनी तब दूसरी है। इसका नाम है फेडरल टोटल। ये भी नज़ला ज़ुकाम और बुखार के लिए इस्तेमाल किया जाए। साथ ही जो दूसरा सिरप आती है वो है अरेनिक। अरेनिक में सोडोफेनाड्रिन और आइब्रोपिन है। अगर आपके बच्चे की सर में दर्द हो, साथ ही थे बुखार हो, तो इसके टेम्परेचर ख़त्म करने के लिए सोडोपेनेट्रिन, जब नाक बंद हो, नाक से पानी बह रही है, तो इसके लिए इस मेडिसिन का अरेनिक का नस्ल जुकाम में इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपके बच्चे की खांसी हो तो इसके लिए एसिपाइल का इस्तेमाल करते हैं। एसिपाइल में जो एसिपाइल एक्सपेक्टोरेंट भी आते हैं, अगर बलगम हो तो बलगम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर खुश खांसी हो तो इसके लिए एसिपाइल इस्तेमाल करते हैं। हर किस्म खांसी के लिए एसिपाइल का इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ ही ब्रोक्साल आते हैं, ब्रोक्साल डीएम आते हैं, जो छोटे और बड़े दोनों इस्तेमाल किया जाता है। अगर खुश खांसी हो तो ब्रोक्साल डीएम इस्तेमाल करना होगा, अगर खुश खांसी नहीं है, बलगमी खांसी है, तो ब्रोक्साल का इस्तेमाल करना होगा। साथ ही रेल्टस आती है, रेल्टस सीएफ आती है, जब नज़ला हो जुकाम हो तो रेल्टस सीएफ का इस्तेमाल करना होगा। साथ ही अगर इसके साथ ब्रोनेक्स आती है, ब्रोनेक्स भी बच्चों के लिए बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है, कफ के लिए, नज़ला के लिए, ज़ुकाम के लिए। इससे सिमिलर फार्मूला में रिमासोल भी आती है, छोटे और बड़े दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही इसके साथ म्यूकेनोल और ब्रेड आती है। म्यूकेनोल जो होती है, ब्रेड जो होती है, अगर इसकी बलगम होती है तो बलगम को आज़ाद करने के लिए, बलगम को एक्सक्रीट करने के लिए, ब्रोन को डायलेटर है तो इसका इस्तेमाल करें, जिसकी वजह से भी कफ ख़त्म हो जाती है। साथ ही रेल्टस आती है, रेल्टस सीएफ आती है, कोरेक्स आती है, कोरेक्स डीएम आती है। कोरेक्स डीएम जो ड्राई कप के लिए होते हैं, और रेल्टस जो होती है उस सादा कप के लिए, जो खुश खांसी नहीं है बल्कि इसके बलगमी खांसी होती है, तो इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। साथ हाइड्रोलिन आती है। हाइड्रोलिन बड़ों के लिए भी है, छोटों के लिए भी है। अगर बड़ी कप होती है जो इसके लिए भी इस्तेमाल करता है। अगर ड्राई कप हो, खुश्क खांसी हो, बलगम नहीं है, तो इसके लिए हाइड्रोलिन डीएम का इस्तेमाल करना होगा। अगर छोटे बच्चे इस्तेमाल करें तो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो सिरप मैंने आपको बताया, साथ ही पैराटान एक सिरप आती है जो बच्चे को नज़ला हो, जुकाम हो, खांसी हो, तो इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपके बच्चे को नज़ला होती है, जुकाम होती है, खांसी होती है, कफ होती है, बुखार होते हैं, तो इसके लिए आप टेम्परामिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, ब्रोपिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, रेल्टस का इस्तेमाल कर सकते हैं, पेनाडॉल, साथ ही पेड्रॉल का इस्तेमाल करते हैं, फेनाड्रॉल टोटल का इस्तेमाल करते हैं, हाइड्रोलिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, रेल्टस का इस्तेमाल, और बहुत से ब्रांड नामों से मार्केट में अवेलेबल है। लेकिन मैं आपको चीज़ा जो बातें थे मैंने आपको बताया, ये सिर्फ अपने बच्चों के लिए इस्तेमाल करें ताकि आप बच्ची नज़ला और ज़ुकाम से महफूज रखें और खुशहाल ज़िंदगी गुजारें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।